Very good morning to you all and welcome to my new video। आज सुबह उठ के मैंने देखा कि वेदर बहुत अच्छा है और फूल भी बहुत खिल रहे हैं, तो सोचा कि आपको भी थोड़ी सी व्यू दिखा दूँ। लगता है आज बारिश होने वाली है। आज घर में बनेंगी ड्रम स्टिक्स। बारिश शुरू हो गई। अभी बजे हैं सुबह के 10:30 और जोर से बारिश हो रही है। पता नहीं आज कपड़े बना पाऊंगी कि नहीं, बहुत जोर से बारिश हो रही है। चलो चलते हैं नीचे, छत के नीचे, जहाँ पे मेरी कपड़े बनाने की जगह है। बंद कर देती हूँ, नहीं होगा आज नहीं होगा। चलो ऑफिस मैं घर के अंदर आ गई वापस। बारिश हो रही है जोर से। फिर से धूप निकल गई है। चलो मैं आज आपको दिखाती हूँ मेरी कलांचो। ऑल दिस आर रेड और यहाँ से होता है ऑरेंज। ये है मेरी कलांचोस। सी दिस फ्लावर्स, बहुत सुंदर है, बहुत। सोच रही हूँ आज तो और कपड़े नहीं बनाऊंगी, वीविंग नहीं करूँगी, थोड़ी सी घर का काम करूँगी और शाम को देखते हैं क्या कहती हूँ। मेरी फ्रेंड बोल रही थी कि चलो आज थोड़ी वॉक पे चलते हैं, देखते हैं शाम को क्या होता है। तो अब बज चुके हैं शाम के 5:30, हम निकलने वाले हैं वॉक के लिए। मेरे फ्रेंड्स लोग मेरे लिए वेट कर रहे हैं। चलिए चलते हैं। चलो हेलो चलो। वॉक करते करते बहुत शाम हो गई है। आज अंधेरा हो गया है, स्ट्रीट लाइट भी नहीं जल रहे हैं। आज बारिश की वजह से पावर भी चला गया।
मैं पहुँचने वाली हूँ घर पे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो।